रोज Ahmad jigar yapır. Roz hem side wala yapır. Bas roz iti basa basa. मोहब्बत की आड़ में Roz iti eksici roz. क्या करते रहे हमारे साथ Atvatta eksici işi kubat sanca. मेरे बाद तुम्हारा क्या हाल क्या मुझे साथ है हाँ अरे इतना कहते हैं इसको यहाँ पर है ना तुम जानती हो फिर तुम जिस हाल में हो वो तुम्हारी नीयत कमाल है एक बात मुझे माफ कर दे मुझसे गलती हो गई मैं आपके आगे हाथ जोड़ रही हूँ मैं आपके पैर पकड़ एक बार बस मुझे माफ कर दे प्लीज Anyways, Zora mansı Mithu. कोशिश करना कि आज के बाद हमसे ना ये नहीं खाते ये खाए है ना इसने खा ली है. फिर वैसे खाना होता है ये तोड़ना होता है ये देखो ना कैसे खाएगा. भाई जोक